क्या हाल है? ठीक ठाक। तुम मेरे पापा के दोस्त हो। हाँ, मैं तुम्हारे पापा का भी दोस्त हूँ और तुम्हारे मामू का भी। मेरा तो मामू नहीं है। तुम्हारा मामू क्यों नहीं है? ये दनियाल तुम्हारा कौन? कौन है वो? पता नहीं कौन है। तुम पीछे देखो, पीछे पीछे तो देखो, किधर किधर किधर? उधर देखो। मुर्गी है, मुर्गी मुर्गी है। मुर्गी मुर्गी नहीं है, ये मुर्गी नहीं है।